हेलो दोस्तों, जितेंद्र स्टैंड एम्पलीफायर यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो आप सब। दोस्तों आज की वीडियो है ये 4440 एम्पलीफायर पे। और पिछली वीडियो में दोस्तों मैंने आपको इसके बारे में थोड़ा बहुत जानकारी दिया था। और आज की इस वीडियो में इसकी आपको साउंड टेस्ट सुनाने वाला हूँ। और दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को मेरे सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। और दोस्तों जिन्होंने मेरा चैनल को सब्सक्राइब किया है उसका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों ये देखिए मैंने इसका सारा सेटअप बना रखा है और सारा कनेक्शन मैंने कर रखा है। यहाँ पे ब्लूटूथ लगा दिया दोस्तों। और ये अपना बोर्ड है 4440 का, काफ़ी फेमस बोर्ड है दोस्तों। इसकी आवाज़ की क्वालिटी बहुत अच्छा आवाज़ है इसका। आप लोग को तो दोस्तों पता ही होगा इसके बारे में। आप सबसे पुराना बोर्ड ये काफ़ी टाइम से चलता आ रहा है और आज के टाइम में भी ये दोस्तों बहुत अच्छा चलता है मार्केट में और काफ़ी इसकी सेल है। और देखिए दोस्तों ये मैंने 012 का यहाँ पे ट्रांसफार्मर यूज़ किया हुआ है। ये 12012 का है दोस्तों। मेरे पास 012 की था नहीं तो मैंने यही चला के आपको साउंड टेस्ट देने वाला हूँ इस पर। और इसके लिए बेस्ट स्पीकर आपके लिए दोस्तों 8 इंची का पर चैनल रहेगा और सबसे बढ़िया स्पीकर रहेगा दोस्तों। 8 इंची यूज़ किए घर के लिए सबसे अच्छा है दोस्तों। मैं इस पे आपको साउंड टेस्ट करके दिखाऊंगा। ये देखिए ये 12 इंच 200 वाट का स्पीकर है और मेरे पास 8 इंची का स्पीकर नहीं था दोस्तों। तो आप इस पे इसका साउंड टेस्ट एंजॉय कीजिएगा कैसा साउंड टेस्ट है। और दोस्तों साउंड टेस्ट से पहले आप अपने कानों में लीड या हेडफोन लगा लीजिए दोस्तों। मैं हर वीडियो में मैं यही बोलता हूँ क्योंकि दोस्तों थोड़ा बहुत आइडिया उसमें हेडफोन में मिल जाता है दोस्तों। तो चलते हैं अपने साउंड की तरफ। तो दोस्तों इसका साउंड टेस्ट आप सुनिए, एंजॉय कीजिए। तो दोस्तों आपने इसका साउंड टेस्ट सुना और मुझे कमेंट में बताइएगा इसका साउंड टेस्ट आपको कैसा लगा। दोस्तों बहुत गजब का साउंड क्वालिटी है इसका। मैंने 4440 तो यूज़ किया, काफ़ी मार्केट से भी किया था, लेकिन इसका आवाज़ बहुत अच्छा आवाज़ है दोस्तों और काफ़ी क्लीन आवाज़ है। और इसकी मैं फुल वॉल्यूम पे चला रहा था दोस्तों। इसकी आवाज़ फटी नहीं बिल्कुल भी, क्योंकि इसमें सारे अपने मैचिंग किया हुआ अच्छा से, अच्छी तरीके से बोर्ड बनाया गया दोस्तों। इसका बास टेबल भी बहुत अच्छा है और बाकी का आवाज़ फटने का ज़्यादा समस्या लोगों की आती है ये 4440 पे, लेकिन इसमें काफ़ी अच्छा मैचिंग कर रखा है उन्होंने, जिसकी एम्पलीफायर की बोर्ड है ये। और दोस्तों बाकी मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों और किसी और टॉपिक पे। बाकी मेरे वीडियो देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और चलो फिर दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।